नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज का जो विषय है वो है डिस्टल पॉइंट P6। हमारी चेस्ट से लेकर सोलर प्लेक्सिस तक जितने भी बीमारी हो सकती हैं उन सभी प्रॉब्लम्स की उपचार के लिए एकमात्र बिंदु P6 को हम ले सकते हैं। एनी काइंड ऑफ प्रॉब्लम, इचिंग, पेन, एंजाइना पेन ज़्यादा आता है, पेन इन चेस्ट, cramps, itching, redness, swelling, any kind of pain or any kind of problems related to solar plexus and chest can be treated by P6। तो चलिए आज हम इसी P6 से रिलेटेड विधि को जानते हैं। चिकित्सा विधि विद सिंपल 1 पॉइंट P6 मैग्नेट थेरेपी, स्टार मैग्नेट एंड सिंगल मेथी स्ट्रिप। तो चलिए हम जानते हैं P6 के बारे में और इससे रिलेटेड प्रॉब्लम्स के बारे में, जानते हैं ट्रीटमेंट के बारे में। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये है P6। हमने पहले लोकेशन ट्रेस कर लिया है फर्स्ट जॉइंट के थोड़ी नीचे, ठीक है। हमने मेजरमेंट ले लिया है एंड देन हम मैग्नेट थेरेपी लेंगे, ठीक है। देखिए ये हो गया वाइट साइडेड और जो येलो साइड है वो हमने टेप में लगाया है एंड देन हम उसको इस पॉइंट लोकेशन पे इस प्रकार से अप्लाई करके रख देंगे। ओके, देखा आपने, इस प्रकार से लगा देना है। ओके, जो नेक्स्ट ट्रीटमेंट है वो है स्टार मैग्नेट। स्टार मैग्नेट को हम इस प्रकार से लगा लेंगे। ओके, इस प्रकार से लगा लिया हमने स्टार मैग्नेट एंड देन इसको सेम लोकेशन में इस प्रकार से लगा के रख देना है। उसको थोड़ी देर स्टिमुलेट कर देना है एंड छोड़ देना है। ओके, नाउ नेक्स्ट ट्रीटमेंट, मेथी का दाना ले लेंगे, टेप में अप्लाई करेंगे, इसको इस पे लगा देंगे एंड इसको स्टिमुलेट कर देंगे। अच्छे से इस टेप को लगा लेंगे, इसको स्टिमुलेट कर देंगे, ठीक है। P6 में दोनों ही हाथों के दोनों ही इंडेक्स फिंगर में हमें इस प्रकार से लगा लेना है एंड इसको 6 से 7 घंटे तक हमें रख लेना है, ठीक है। तो इसमें आपको विशेष ध्यान देना है कि आपके हाथ ये जो आपने यूज़ किया है टेप को, इसको भिगोए ना, ताकि ये निकल ना जाए और ट्रीटमेंट प्रोसीजर रुक ना जाए। तो इसको आप स्टिमुलेट कर लीजिए थोड़ी देर तक और चेस्ट से लेके सोलर प्लेक्सिस तक होने वाली सारी प्रकार की बीमारियों से छुटकारा पाइए मात्र एक सिंगल पॉइंट से। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। इसी प्रकार से एक्यूप्रेशर एंड एक्यूपंक्चर पॉइंट्स के द्वारा सिंपल प्रोसीजर में ट्रीटमेंट चिकित्सा को जानने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड फॉलो जरूर करें और लोगों तक जरूर साझा करें।